बाल्को प्रबंधन ने सिनर्जी 2008 बाल्को नामक अंतर समूह ऊर्जा सम्मेलन का आयोजन किया। इसमें वेदांत समूह की सभी कंपनियों हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड, वेदांत एल्युमिनियम लिमिटेड लांजीगढ़, मद्रास एल्युमिनियम कंपनी लिमिटेड और बाल्को के निजी विद्युत संयंत्रों के विशेषज्ञ इंजीनियरों ने अपने कार्य अनुभवों का आदान प्रदान किया। सम्मेलन का उद्देश्य विद्युत क्षेत्र की अनेक चुनौतियों पर विचार विमर्श कर उनका हल ढूंढना था, ताकि समूह के निजी विद्युत संयंत्रों का उत्कृष्ट प्रबंधन कर उनमें पूरी क्षमता से ऊर्जा दोहन सुनिश्चित किया जा सके। सिनर्जी 2008 बाल्को नामक अंतर समूह ऊर्जा सम्मेलन के उद्घाटन कार्यक्रम के मुख्य अतिथि वेदांत समूह के मुख्य वित्तीय अधिकारी एल्युमिनियम व्यवसाय श्री वी रामनाथन थे। बाल्को तथा वेदांत एल्युमिनियम लिमिटेड झारसुखड़ा के ऊर्जा प्रमुख श्री हरी संगोले कार्यक्रम में विशेष अतिथि के तौर पर मौजूद थे। अतिथियों ने दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम की शुरुआत की। सिनर्जी 2008 बाल्को का उद्घाटन कर श्री रामनाथन ने कहा, आई एम वेरी ग्लैड टू बी हियर फॉर दिस वेरी इंपॉर्टेंट इनॉग्रल सेशन ऑफ सिनर्जी 2008 कंग्रेचुलेशन ऑफ ऑल पावर प्लांट टीम्स ऑफ वेदांता। आई आल्सो ऑन बिहाफ ऑफ बाल्को मैनेजमेंट वेलकम यू फॉर दिस गैदरिंग फॉर 3 days इंटेंसिव प्रोग्राम फॉर in-depth discussion on power plant performance across Vedanta Group. I am very glad that Mr. Suresh has taken this initiative to bring all power team members to BALCO, not only for discussion on various topics, but understand each other's issues for ultimate gain for improvement in operational efficiency, commercial efficiency, all plants across Vedanta. Actually, this is a very good opportunity for all of you to witness the growth path of our 540 commendable performance during past few months. श्री श्री संगोले ने कहा कि सम्मेलन के माध्यम से वेदांत समूह के कोयला आधारित विद्युत संयंत्रों में कार्यरत इंजीनियर विचार विमर्श कर रोजमर्रा की चुनौतियों से निपटने में सक्षम बनेंगे। Large groups like ours know a lot of things, but they always do not know what they know. That is why the idea of such a conclave was mooted by our group CEO, Mr. Kuladeep Kaura, with a view to share and discuss the combined knowledge and experience of the power plant professionals in the areas of commissioning, operations, maintenance, and related topics, as also to benchmark various parameters, benchmark, pinpoint the areas of effective change, comparing the performance of a power plant with others, can identify areas of possible improvement. The web-based portal Niranda is supposed to play a vital and a pivotal role in this. The web-based portal has numerous features and it will be inaugurated in a few minutes from now. There will be a live demo and I am sure you will know more about it in few minutes from now. बाल्को संयंत्र 2 के सह उपाध्यक्ष श्री इंद्रनील दत्ता ने अपने स्वागत उद्बोधन में कहा कि कार्य कुशलता में बढ़ोतरी और ऊर्जा उत्पादन से जुड़े मानव संसाधन को बेहतरीन बनाने की दृष्टि से आयोजन अत्यंत महत्वपूर्ण है। Success of the group will emerge from the profitable and reliable operation of its power plants. In today's world, this can only be achieved by knowledgeable and skilled personnel in charge of operating these power plants. Today, we are the only group in the country with the experience of operating Chinese, European and Indian, that is BHEL make power plants. We need to pull our collective knowledge together and take the advantage of the experience to face the challenge of the future. The knowledge sharing conflict, synergy and knowledge management portal Nirandar are steps in that direction. So we are delighted and honored to have all professionals from the group amongst us at the inaugural program. I sincerely hope and wish
that we all enjoy and cherish the joy of learning together during the next 3 days. Thank you. कार्यक्रम में तकनीकी पुस्तक सिनर्जी 2008 का विमोचन श्री रामनाथन, श्री रंगोले, बालको के वाणिज्य एवं प्रशासन उपाध्यक्ष श्री अतुल मित्तल और मानव संसाधन सह उपाध्यक्ष श्री शरद गोयल ने किया। पुस्तक में विशेषज्ञों द्वारा विद्युत संयंत्र संबंधी अनेक मुद्दों पर प्रस्तुत पर्चे प्रकाशित किए गए। वेब पोर्टल निरंतर का उद्घाटन श्री रामनाथन ने किया। योजना सह प्रबंधक श्री हर्षल रमेश अम्बुलकर ने सम्मेलन के प्रतिभागियों को वेब पोर्टल के फायदों और उसकी प्रचालन तकनीक से अवगत कराया। कार्यक्रम का संचालन विद्युत संयंत्र 2 की सहायक प्रबंधक सुश्री मानसी मिश्रा ने किया। बीसीपीबी प्रमुख श्री गट्टू रामभाव ने आभार जताया। 3 दिवसीय सम्मेलन में विशेषज्ञ इंजीनियरों के पैनल ने चुनिंदा तकनीकी विषयों पर परिचर्चा कर प्रेजेंटेशन दिया। सम्मेलन की समाप्ति पर बालको प्रबंधन की ओर से प्रतिभागी ऊर्जा विशेषज्ञों को स्मृति चिन्ह भेंट किए गए। सम्मेलन के दौरान एक्सपर्ट क्लब में विशेषज्ञों के मनोरंजन के लिए सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। आई है